Hello everyone, welcome to the next lecture on complex number. In this lecture, we will discuss how to solve this example. And we solve this example with the help of de Moivre's theorem. So we know that what is a de Moivre's theorem? If we are given the cos theta plus I sin theta whole raised to power n, where n is a maybe positive or negative integer, then this power term we can shift in angle, in the multiplication of angle. So we will get cos n theta plus I sin n theta. So for that, we have to convert this term firstly in the form of sin and cos. So how to convert this term into the form of sin and cos? So we know that what is a complex number? The number which is in the form of x plus iy, it is called a complex number. And here x we can write in the form of polar form, that is a r cos theta, and y is equals to our r sin theta. So if we write x equals to r cos theta, y equals to r sin theta, then we will get z is equals to r in bracket cos theta plus I sin theta. So any complex number we can write in the form of polar form, and its polar form is r in bracket cos theta plus I sin theta. So to convert this term into polar form, we require the value of angle as well as this r. So here, how to find the r? If we square at this term and then add, then we will get r is equals to square root of x square plus y square. And our theta is nothing but tan inverse of y by x. So if we know the value of r and theta, then in this example, this numerator term, if we observe this numerator, then it contains root 3 minus I. So one by one we convert this term in the form of sine and cos, and then after that we use this theorem. So here the first term is root 3 minus I. If we equate this term with x plus iy, so then we get x equals to root 3, that is a real part, and coefficient of I is y equals to, yahan pe coefficient of I kitna hai, minus 1. So x and y is known. So for this term, r is equals to root of x square plus of y square, that means root of 4 is 2. So radius is known. Now we have to find the theta. Theta is tan inverse of y by x. Y is our minus 1 divided by x is root 3. So what is the value of tan inverse of y by x? Y minus 1 by root 3. So minus 1 by root 3. So simply again root 1 by root 3 hota tha. So tan inverse of 1 by root 3 ye ho jata hai aapka pi by 6. Ye hoti hai value tan inverse of root 3. Agar yahan pe minus laga diye to ye kya ho jayega? Tan inverse of माइनस रूट थ्री, बिकॉज टैन ये और फंक्शन है, तो इसमें क्या हो जाता है, ये एंगल में माइनस आ जाएगा, माइनस पाई बाय सिक्स. तो इसमें आप पीरियडिक फंक्शन होने की वजह से पाई को ऐड कर दो, तो ये हो जाएगा आपका फाइव पाई बाय सिक्स. मतलब टैन इनवर्स ऑफ दिस टर्म इट इज ए फाइव पाई बाय सिक्स. सो देयरफॉर पोलर फॉर्म ऑफ रूट थ्री माइनस आई इज टू टाइम्स कॉस 5 pi by 6 plus I sine 5 pi by 6. ये हो गया पहले नंबर का पोलर फॉर्म रूट 3 माइनस I का. अगर रूट 3 प्लस I लिखते थे, रूट 3 प्लस I, तो देखो I रूट 3 प्लस I में x प्लस आई वाई के साथ इक्वेट करोगे तो x इज अवर रूट 3 एंड वाई इज अवर वन. सो इसके लिए आर का कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि रूट ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, तो ये पॉजिटिव नेगेटिव रहने से फर्क नहीं पड़ता है. तो इसके लिए आर का वैल्यू स्टिल टू ही रहेगा. और थीटा में क्या होगा, टैन इनवर्स ऑफ वन बाय रूट थ्री, और टैन इनवर्स ऑफ वन बाय रूट थ्री कितना होता है, पाई बाय सिक्स. मतलब यहाँ पे थीटा का भी वैल्यू आ जाएगा पाई बाय सिक्स. तो ये सेकेंड जो टर्म है, तो जैसे यहाँ पे हमने साइन और कॉस के फॉर्म में लिखा है, तो वैसे रूट थ्री प्लस आई का जो फॉर्म होगा, दैट इज हियर रूट थ्री प्लस आई इज टू इन ब्रैकेट कॉस
pi by 6 plus I sine pi by 6. Similarly, we have to convert this 1 plus I in polar form. So for 1 plus I, again equate this term with x plus iy. So we will get x equals to 1 and y equals to 1. So therefore, r is equals to root of x square plus y square. So root of x square plus y square, that is nothing but root 2. And theta is equals to tan inverse of y by x. So tan inverse of y by x, so y is 1, x is 1, so tan inverse of 1. And tan inverse of 1, तो tan की कौन सी ऐसे एंगल की वैल्यू है वहां पे 1 आता है, तो वी नो दैट इट इज ए पाई बाय 4. वैसे तो ये पीरियोडिक फंक्शन होने की वजह से और भी कुछ वैल्यूज होगी जहाँ पे ये 1 आएगा, बट हमें यहाँ पे प्रिंसिपल आर्गुमेंट निकालते हैं. तो ऐसा थीटा जो माइनस पाई टू पाई के बीच में यहाँ पे लाया होगा उसी को हम यहाँ पे लेते हैं. सो हियर थीटा इज अवर पाई बाय 4 एंड रेडियस इज रूट 2. दैट मीन्स पोलर फॉर्म ऑफ 1 प्लस आई इज रूट टू इन ब्रैकेट कॉस पाई बाय 4 प्लस आई साइन पाई बाय 4. उसी तरह से नेक्स्ट जो नंबर है डिवीजन में 1 माइनस आई, तो 1 माइनस आई का अगर कन्वर्शन करोगे 1 माइनस आई इक्वेट विथ एक्स प्लस आई वाई, सो वी विल गेट एक्स इक्वल्स टू 1 एंड वाई इक्वल्स टू माइनस 1. सो अल्टीमेटली यहाँ पे भी आर का वैल्यू सेम रहेगा, दैट इज ए रूट 2. और थीटा के टाइम पे यहाँ पे निगेटिव टर्म आएगा टैन इनवर्स ऑफ वाई माइनस 1 बाय 1. सो ये जो टर्म है तो 1 के लिए पाई बाय 4 होता है, तो माइनस पाई बाय 4 के अंदर प्लस पाई को ऐड कर दोगे तो ये हो जाएगा टैन इनवर्स ऑफ माइनस 1 का एंगल. सो थीटा इज इक्वल्स टू, इसको सिंप्लीफाई कर दो तो दैट इज ए 3 पाई बाय 4. तो देयर फोर पोलर फॉर्म ऑफ 1 माइनस आई इज रूट 2 इन ब्रैकेट कॉस 3 पाई बाय 4 प्लस आई साइन 3 पाई बाय 4. सो यार हमें चारों नंबर्स का पोलर फॉर्म मिल गया है, तो मैं पूरे चारों नंबर्स का नेक्स्ट पेज पे लिख देती हूँ. सो पहला जो है हमारे लिए रूट 3 प्लस आई, जिसकी वैल्यू आ गई थी 2 इन ब्रैकेट कॉस पाई बाय 6 प्लस आई साइन पाई बाय 6. देन नेक्स्ट हमने निगेटिव के लिए निकाला था, दैट इज ए रूट 3 माइनस आई के लिए. सो रूट 3 माइनस आई. नेक्स्ट इज रूट 3 माइनस आई, इस टर्म का वैल्यू है 2 इन ब्रैकेट कॉस 5 पाई बाय 6 प्लस आई साइन 5 पाई बाय 6. देन नेक्स्ट टर्म इज 1 प्लस आई, इट इज ए रूट 2 इन ब्रैकेट कॉस पाई बाय 4 प्लस आई साइन पाई बाय 4. एंड नेक्स्ट टर्म इज ए 1 माइनस आई, 1 माइनस आई इज इक्वल्स टू रूट 2 इन ब्रैकेट कॉस 3 पाई बाय 4 प्लस आई साइन 3 पाई बाय 4. सो ये चारों वैल्यूज को हम हमारे जो क्वेश्चन है उसके अंदर पुटअप करेंगे. तो क्वेश्चन क्या था, सिंप्लीफाई रूट 3 माइनस आई डिवाइडेड बाय रूट 3 प्लस आई होल रेस्ट्री पावर, यहाँ पर होल रेस्ट्री पावर 4 एंड नेक्स्ट रेस्ट्री पावर कितना है 5. सो क्वेश्चन इज रूट 3 माइनस आई डिवाइडेड बाई रूट 3 प्लस आई रेस्ट्री पावर 4 इन टू 1 प्लस आई डिवाइडेड बाय 1 माइनस आई रेस्ट्री पावर 5. सो पुट द वैल्यू. सो हियर फर्स्ट टर्म इज 2 रेस्ट्री पावर 4 इन ब्रैकेट कॉस 5 पाई बाय 6 प्लस आई साइन 5 पाई बाय 6
whole raised to the power 4 divided by division term. Again, it is a 2, so 2 raised to the power 4 in bracket cos pi by 6 plus I sin pi by 6 whole raised to the power 4 into next term is root 2 whole raised to the power 5. Matlab ye ho jayega root 2 raised to the power 5 into cos. To main yahan pe pura term nahi aayega, to cos angle is pi by 4 plus sin ke liye s use karti hu, to I sin pi by 4 raised to the power yahan pe 5 divided by root 2 raised to the power 5 in bracket cos, it is a 3 pi by 4 plus I sin 3 pi by 4 raised to the power 5. So next term mein hum ye 2 jo hai wo cancel out kar denge aur ye jo power ka 4 hai wo angle ke multiplication mein chala jayega by de Moivre's theorem. So therefore ye jo first term hai wo ho jayega cos angle ko 4 se multiply. So already yahan pe angle mein kitna hai 5 by 6 और 4 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो होगा 20 pi by 6. So it is a 20 pi by 6 plus I sin 20 pi by 6 cos, here power is 4 and angle is pi by 6. So multiply by 4. So we will get 4 pi by 6 plus I sin 4 pi by 6 into next term power is 5. So again 5 से अगर आप multiply कर देते हो angle को, तो यहाँ पे angle है pi by 4, तो it is a 5 pi by 4. So here cos 5 pi by 4 plus I sin 5 pi by 4 divided by cos 3 pi by 4 already वहाँ पे था और 5 से multiply, so 3 into 5 is 15 pi by 4 plus I sin 15 pi by 4. अगर आपके पास में cos theta ये जो रहता है cos theta plus I sin theta into cos theta plus I sin theta, तो इनका angle का directly addition होता है. अगर ये टर्म नहीं समझ में आती तो आप सीधा इसको e के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, बिकॉज cos थीटा प्लस i sin थीटा इसी को हम लिखते हैं e raised to the power i थीटा. तो अगर ये cos थीटा प्लस i sin थीटा e raised to the power i थीटा है, तो आप इस तरह से उसको कन्वर्ट करके भी देख सकते हो. तो ये जो हो जाएगा e raised to the power 20 pi by 6 i और दूसरा टर्म है e raised to the power 5 pi by 4 into I. और ये जो 5 pi by 4 into I और e के पावर में दोनों टर्म है, तो ऑब्वियसली पावर्स का क्या होगा एडिशन. तो वही मैं यहाँ पे बता रही थी कि अगर cos plus I sin into cos plus I sin का टर्म है, तो इनके एंगल का एडिशन होता है. तो इस मेथड से चले जाओ या फिर डायरेक्टली आप अगर एंगल को ऐड करते हो तो वैसे भी वो सेम टर्म आएगा. सो मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, हियर ये जो न्यूमरेटर के टर्म है इनके एंगल को अगर आप ऐड करते हो, तो बिकॉज दे आर इन मल्टीप्लीकेशन, तो दोनों के एंगल्स का एडिशन हो जाएगा. सो इट इज ए कॉस 20 पाई बाय 6 प्लस 5 पाई बाय 4 प्लस आई साइन 20 पाई बाय 6 प्लस 5 पाई बाय 4. सिमिलरली डिवीजन में भी ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में, तो इनके एंगल का एडिशन. सो इट इज ए कॉस 4 पाई बाय 6 प्लस 15 पाई बाय 4 प्लस आई साइन 4 पाई बाय 6 प्लस 15 पाई बाय 4. सिंप्लीफाई दिस एंगल टर्म, कॉस 55 बाय 12 पाई प्लस आई साइन 55 by 12 pi divided by this term.
सो ये जो डिवीजन का ब्रैकेट है इसको मैं न्यूमरेटर में शिफ्ट कर दूंगी, तो ब्रैकेट का होल पावर हो जाएगा माइनस, सो मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा हियर कॉस. सिंप्लीफाई द एंगल टर्म, सो इट इज ए 53/12 प्लस आई साइन 53, इट इज अगेन अ पाई, 53 पाई/12 एंड होल ब्रैकेट रेज़ टू पावर माइनस 1, क्योंकि हम न्यूमरेटर में शिफ्ट कर रहे हैं तो ब्रैकेट के पूरे ब्रैकेट का पावर क्या हो जाएगा, माइनस 1. नाउ नेक्स्ट टर्म में ये जो माइनस 1 है, अगेन पावर में माइनस 1, तो ये भी क्या हो जाएगा, एंगल में शिफ्ट, तो ये एंगल हो जाएंगे निगेटिव. सो इन ए नेक्स्ट स्टेप हियर फर्स्ट टर्म कॉस 55 पाई/12 एज इट इज प्लस आई साइन 55 पाई/12, और सेकेंड टर्म में हम पावर को एंगल में शिफ्ट कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा कॉस माइनस 53 पाई/12 कॉस माइनस 53 पाई/12 प्लस आई साइन माइनस 53 पाई/12, और मल्टीप्लीकेशन में एंगल का एडिशन होता है, तो इन दोनों के एंगल का अगर एडिशन करोगे तो वी गेट क्या, कॉस हियर 55 पाई/53 पाई/12 प्लस आई साइन 55 पाई/53 पाई/12. सो देयरफॉर इफ वी टेक द सबट्रैक्शन, 2 पाई/12 प्लस आई साइन 2 पाई/12, सो हियर इट इज ए पाई/6 कॉस पाई/6 प्लस आई साइन पाई/6. साइन पाई/6 मतलब 30 डिग्री एंड कॉस 30 डिग्री होता है, √3/2 प्लस आई साइन, साइन 30 डिग्री इज 1/2. सो फाइनल आंसर ऑफ अवर क्वेश्चन इज 1/2 इन ब्रैकेट √3 प्लस आई. इस क्वेश्चन को जो हमें सिंप्लीफाई करना था, तो इसका फाइनल आंसर क्या आ गया, इट इज ए 1/2 √3 प्लस आई.